बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने सूरतुल बकरा की आखिरी 2 आयत रात में पढ़ ली वो उसे हर आफत से बचाने के लिए काफ़ी हो जाएंगी। नाज़रीन, वीडियो की तस्दीक करने के बाद वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। अच्छी बात दूसरों तक पहुंचाना सदकाए जारिया है। आपसे गुजारिश है कि मज़ीद अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जज़ाकल्लाहु खैरा।